दो चार शब्द ही लिखे अभी, आंसू का गिरना बाकी है। दो चार शब्द ही लिखे अभी, आंसू का गिरना बाकी है, कागज कलम का गीला होकर कविता हो जाना बाकी है। मैं अभिषेक शर्मा ग्वालियर से आया सभी के बीच, अपने कुछ शेर और छोटी सी कुछ कविताएं सुनाऊंगा। शुरू करता हूं। दावतें कई मिली हैं हमें, दावतें कई मिली हैं हमें, गैर मन के हमें वहां जाना नहीं। दावतें कई मिली हैं हमें, गैर मन के हमें वहां जाना नहीं। जो औरों का होकर हमसे मिले, वो औरों का होगा हमारा नहीं। जिस्मों की चाहत से ना तोलो हमें, जिस्मों की चाहत से ना तोलो हमें, उसको चेहरे से नीचे कभी देखा नहीं। क्यों कहते हो मुझको तुम हारा हुआ, ये मिल्कियत का खेल हमने खेला नहीं। मेरे अपने कांटे बोएंगे, मेरे अपने कांटे बोएंगे, नंगे पैर में फिर भी जाऊंगा। तेरे अपने तुझे छुपा लेंगे, मैं खूब शोर मचाऊंगा। ये लोग जीने देंगे नहीं, सपनों का जीवन कैसे पाऊंगा। तुम स्वर्ग से मुझको प्यार भेजना, मैं जन्नत से इश्क लुटाऊंगा। तुम स्वर्ग से मुझको प्यार भेजना, मैं जन्नत से इश्क लुटाऊंगा। जीते ही हम मिल ना सके, मैं मरकर भी तुमको चाहूंगा। एक तिनके पे झूठा इल्जाम लगाना पड़ता है, एक तिनके पे झूठा इल्जाम लगाना पड़ता है, ये सुर्ख आंखों का राज घर पर बताना पड़ता है। एक तिनके पे झूठा इल्जाम लगाना पड़ता है, इन सुर्ख आंखों का राज घर पे बताना पड़ता है। बारिशों में जरा प्यार से पेश आया करो, ये गीला तकिया कमरे के अंदर सुखाना पड़ता है। झूठी आशाएं तुझ संग, झूठी आशाएं तुझ संग, जीने का खाब दिखाती हैं, और सच्चाई पर तुझसे अलग होने में धर्म बताती है। झूठी आशाएं तुझ संग जीने का खाब दिखाती हैं, और सच्चाई पर तुझसे अलग होने में धर्म बताती है। अगर सच्चाई के साथ चला तो कल ही मैं मर जाऊंगा, झूठी आशाएं पाली जीवन भर प्यार निभाऊंगा। मेरी हार में उसकी जीत थी, मेरी हार में उसकी जीत थी, तो खुद को हरा लिया मैंने। अब जब जब हारता हूं तो लगता है कुछ पा लिया मैंने। अब एक छोटा सी बैकग्राउंड देता है, छोटी सी कविता का। कई बार ना जो हम चाहते हैं वो हो नहीं पाता है, इसका ये मतलब नहीं हमारी किस्मत खराब है। कुछ अलग फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि आपको उसको उसके घर छोड़ना है, किसी और ने उसको छोड़ दिया। आपकी किस्मत खराब नहीं है, आपकी बाइक की किस्मत खराब है। आप गिटार बजा रहे हो तो आप चाहते हो आपको देखे, और उसने आपको नहीं देखा, तो आपकी गिटार की किस्मत खराब है। इसी तरह होली पे मैंने रंग लिया था उसको लगाने के लिए, नहीं लगा पाया, तो किसकी किस्मत खराब है, रंग की। तो उस पे एक पोयम है, जो रंग मैंने खरीदा था तुझको रंग लगाने को, वो रंग अभी भी पड़ा हुआ अपनी किस्मत रंग लाने को। वो रंग कभी फैलता है मेरे आंसू से धुल जाने को, वो रंग कभी फैलता है मेरे आंसू से धुल जाने को, वो रंग कभी महकता है बीते दिन याद दिलाने को। वो रंग तो एक चढ़ावा था एक देवी पर चढ़ जाने को, ना जाने तुम क्यों मजबूर हुई उस रंग को मंदिर से दूर भगाने को। वो रंग कभी हंसता है मेरे चेहरे का रंग उड़ाने को, वो रंग कभी मचलता है कुछ ख्वाबों में रंग भर जाने को। जो रंग मैंने खरीदा था तुझको रंग लगाने को, वो रंग अभी भी पड़ा हुआ अपनी किस्मत रंग लाने को। अब एक आखिरी कविता और फिर मैं आपसे अलविदा लूंगा। इस कविता पर अगर आप तालियां ना दे पाए तो कोई बात नहीं, पर समझना जरूर, ये मेरी लाइफ की पहली कविता थी। अब पिछले 5 साल से कविता लिख रहा हूं, पर ये पहली कविता जो मैंने लिखी थी अपने फर्स्ट ईयर में। हम कुछ ज्ञानी लोगों ने सीता को अपवित्र बताया था, हम कुछ ज्ञानी लोगों ने सीता को अपवित्र बताया था, हम ही थे वो लोग जिन्होंने उनको राम से दूर कराया था। हम ऊंचे कुल के लोगों ने एकलव्य को ठुकराया था, फिर सर्वश्रेष्ठता के खातिर उसका बलिदान कराया था।
एक सूत पुत्र को लज्जित करके हमने अपना कौशल आजमाया था, फिर अंत समय में जाकर हमने कर्ण के आगे शीर झुकाया था। जब झांसी वाली रानी ने हाथों में शस्त्र उठाया था, तब उनका साथ न देकर हमने गुलामी का फर्ज निभाया था। अक्सर हम कहते हैं ये कि बापू के चरखे ने झंडा फहराया था, क्या कभी सोचा हमने लाखों लोगों ने भी तो खून बहाया था। दिल्ली के दामन पर कुछ लोगों ने कीचड़ उछलाया था, फिर उन दरिंदों को हमने दिल्ली में आजाद घूमता पाया था। कुछ व्यभिचारी, व्यभिचारी मतलब गंदी सोच के जिन्हें हर जगह हवस दिखाई देती है, कुछ व्यभिचारी लोगों ने मजबूरी का लाभ उठाया था, फूलों सी कोमल काया को कांटों के बिस्तर तक पहुंचाया था। यूं तो झंडा फहरा कर हमने खूब देश प्रेम दिखाया था, फिर असहनीयता शब्द बोलकर अपने ही घर का मजाक उड़ाया था। जब ये सारे थे काम हुए, क्या तब शर्म का एक भी आंसू तुम्हारी पलकों ने झलकाया था। मेरी नजर से देखोगे तो हम सब ने धर्म की चादर ओढ़ कर खूब अधर्म बढ़ाया था, खूब अधर्म बढ़ाया था। बस जिससे करनी थी शादी वो दुल्हन है अब किसी की, कैसे मनाऊं मातम मैं खुद ही मर चुका हूं। वाह, थैंक यू सो मच।